ओए सुन रे, कढ़ाई काली पड़ गई क्या? घिस घिस के हाथ मत तोड़, टमाटर का छिलका ले, नमक लगा कर रगड़, देख ये जली कढ़ाई चमक उठेगी रे। ओ चाकू महाराज, धार खत्म हो गई क्या रे? पुराने कप के पीछे उल्टा घिस, फिर देख सब्जी कैसे फिसल फिसल कर कटती है रे। ओए सुन रे, कुकर जल गया है क्या रे? अपुन नींबू है, बस मुझे निचोड़ और देख ये काला जला दाग छूमंतर हो जाएगा रे। ओए सुन रे, दूध बार बार उबल कर भाग जाता क्या? अपुन चम्मच है रे, मुझे ऊपर रख दे, दूध शांति से उबलेगा रे। ओए सुन रे, ऐसा वीडियो बनाना सीखना है क्या? तो कमेंट में लिख दे रे रे।